हेलो दोस्तों, वेलकम टू डोभाल टॉक। सबसे पहले तो आप सभी लोगों को हैप्पी दीपावली। और ये दीपावली आप सभी लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आई है, खास करके उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके रेलवे ग्रुप डी एग्ज़ाम में थोड़े कम मार्क्स आए हैं और उनको लग रहा है कि ग्रुप डी एग्ज़ाम में उनका सिलेक्शन नहीं होगा। अब रेलवे की तरफ से आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा वैकेंसीज़ निकल के आने वाली है। 2 लाख से ज़्यादा वैकेंसीज़ निकल कर आएगी, तो पूरी डिटेल आप लोगों को दूंगा कि कब वैकेंसीज़ आएगी, कौन कौन इसको भर सकता है और किस किस डिपार्टमेंट में वैकेंसीज़ आएगी। तो वीडियो को आप लोगों ने पूरा देखना है और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। कल 22 अक्टूबर 2022 को रोजगार मेले का आयोजन किया गया था, जिसमें ये फैसला लिया गया कि अगले 1 साल के अंदर 10 लाख से ज़्यादा वैकेंसीज़ निकाली जाएंगी। इंडिया में अलग अलग डिपार्टमेंट्स पर वैकेंसीज़ निकलेगी, लेकिन सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज़ निकल कर आएंगी वो रेलवे में निकल कर आएंगी। आप मान के चल सकते हो कि 2 लाख से ज़्यादा वैकेंसीज़ रेलवे में निकल कर आएगी, जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी एएलपी की होगी, फिर टेक्नीशियन की होगी, स्टेशन मास्टर की होगी और अलग अलग वैकेंसीज़ निकल कर आने वाली है। तो आप लोगों के लिए ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी बन जाती है और आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा मौका बन जाता है कि इस बार आप इस फॉर्म को भरो, अच्छे से तैयारी करो और इस बार सिलेक्शन ले लो। इससे पहले भी वैकेंसीज़ की बात हुई थी, लेकिन उससे पहले सिर्फ रेलवे मंत्री का बयान आया था। हम बयान के आधार पर ये चीज़ें बोल रहे थे कि बहुत भारी मात्रा में वैकेंसीज़ आएगी, लेकिन अब रेलवे ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर ये चीज़ ट्वीट कर दी है कि 1 साल के अंदर जो 10 लाख वैकेंसीज़ निकाली जाएंगी उसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसीज़ रेलवे की होगी। तो अब आप लोगों को इस चीज़ के लिए तैयार रहना है, क्योंकि जो ये रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम हुआ था, अगर ये एग्ज़ाम आपका कहीं ना कहीं ख़राब हुआ है तो इसमें आपकी भी कहीं ना कहीं कमी है। तो ये टाइम है कि आप खुद को परेशान ना करो, आप खुद को मोटिवेट करो कि अगर एक मौका मुझसे छूट भी गया तो कोई बात नहीं, मेरे सामने एक और मौका है, मैं उस मौके का लाभ उठाऊंगा और इस बार एक सरकारी नौकरी पा लूँगा। न्यू वैकेंसीज़ के लिए तो आपने तैयार रहना ही है, साथ में आपने रेलवे ग्रुप डी एग्ज़ाम के लिए पीईटी की तैयारी को भी करते रहना है, क्योंकि वहाँ पे भी कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन हो सकता है। हो सकता है आपके कम मार्क्स हो, डायरेक्टली आपका सिलेक्शन ना हो, लेकिन हो सकता है बाद में वेटिंग लिस्ट से आपका नाम आ जाए। तो अगर आप पीईटी तक पहुंचते हो तो पीईटी आपने क्वालिफाई कर लेना है, क्योंकि बाद का कुछ नहीं पता होता, कभी भी वेटिंग लिस्ट के द्वारा बुला लिया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा 2018 वाली जो वैकेंसी है उसकी पैनल लिस्ट अभी तक आ रही है, मेरिट कम हो रही है और स्टूडेंट्स को वेटिंग लिस्ट से बुलाया जा रहा है। और ऐसा ही इस वैकेंसी में भी होगा, कुछ स्टूडेंट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बाहर होंगे और जो सीटें खाली बचेगी उसको वेटिंग लिस्ट के द्वारा भरा जाएगा। तो आपने ग्रुप डी की पीईटी की तैयारी करते रहनी है, लेकिन आप लोगों ने क्या करना है कि रेलवे एग्ज़ाम्स की तैयारी में लगे रहना है, क्योंकि अब जो वैकेंसीज आएगी उसमें प्रोसेस बहुत फास्ट होगा। अभी तक रेलवे का प्रोसेस इतना ज़्यादा फास्ट नहीं था, लेकिन आप लोगों ने देखा पिछले कुछ टाइम से एनटीपीसी में भी प्रोसेस फास्ट रहा और ग्रुप डी में भी फास्टली प्रोसेस चल रहा है। तो उम्मीद है कि जो न्यू वैकेंसीज आएंगी उसमें भी काफ़ी फास्ट प्रोसेस होगा, फटाफट वैकेंसी आएगी, जल्द से जल्द फॉर्म भरे जाएंगे, उसके बाद एक लिमिटेड टाइम के अंदर आपका एग्ज़ाम कराकर आप लोगों को ज्वाइनिंग भी दी जाएगी। तो वही स्टूडेंट सिलेक्शन ले पाएगा जो अभी से तैयारी में लगा रहेगा। तो अभी ये खाली बैठने का टाइम नहीं है। अगर आपके पास आगे कोई एग्ज़ाम है, जैसे कि आगे एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम आने वाला है, अगर आपने वो एग्ज़ाम देना है तो उसकी तैयारी में लगे रहो। लेकिन अगर आपको लगता है कि अब हाल फिलहाल में आपका कोई एग्ज़ाम नहीं है, तो मैं तो ये कहूँगा कि आप एएलपी का सिलेबस देखो, असिस्टेंट लोको पायलट वाला, और उसकी तैयारी में लग जाओ, क्योंकि एएलपी की बहुत भारी मात्रा में वैकेंसी निकलने वाली है। तो उसका सिलेबस जो पुराना वाला है 90% वैसा ही सिलेबस रहना है इस बार भी। तो करंट अफेयर डेली डेली पढ़ते रहो, मैथ रीजनिंग करते रहो, साइंस पढ़ते रहो। इस बार आपका बड़े आसानी से सिलेक्शन होगा अगर आप लोग अभी से मेहनत में लग जाओगे। और अगर आप लोग अभी ढील करोगे तो बाद में जो आपके हाल अभी रेलवे ग्रुप डी एग्ज़ाम में हुए हैं, यही हाल आपके बाद में भी हो सकते हैं। तो मैं नहीं चाहता कि मेरा कोई भाई जिसका रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम ख़राब गया है वो इन वैकेंसी में पीछे रह जाए। मैं ये चाहता हूँ कि अगर ग्रुप डी में आपका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है तो आप इन वैकेंसीज़ में ध्यान दो और आपका सिलेक्शन हो जाए। और बात रही कि ये वैकेंसीज़ कब तक आएंगी, तो ये वैकेंसीज़ आपको 2023 के स्टार्टिंग में देखने को मिल जाएगी और इसका एग्ज़ाम भी 2023 में ही ले लिया जाएगा। कुछ वैकेंसीज़ का, कुछ का तो धीरे धीरे 2024 में भी एग्ज़ाम होगा, लेकिन कुछ वैकेंसीज़ ऐसी होंगी जिनका एग्ज़ाम 2023 में ही हो जाएगा। तो आपको इन वैकेंसीज़ के लिए तैयार रहना है अभी से। मैंने आपको बता दिया है, अब चीज़ें ऑफिशियल हो गई है, तो आप मान के चलो कि 2 लाख से ज़्यादा वैकेंसीज़ तो रेलवे में निकलनी ही निकलनी है। तो आप सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक है इन वैकेंसीज़ के लिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।